हेलो फ्रेंड्स, आज हो गई है मॉर्निंग की शुरुआत। आज गली में चांद निकला। आज मेरी दोनों बेटियां मिलकर ब्रेकफास्ट बना रही हैं, वो भी मुझे बिना बताए। आज ब्लिंकिट से पहले तो इन्होंने बहुत सारी चीज़ें मंगाई मुझे बिना बताए। सारी सॉसेस को मिक्स किया, साडो ब्रेड पर अप्लाई किया और उस पर ग्रीन लेटस, आलू की टिक्की जिसको इन्होंने एयर फ्रायर पे बना लिया था, उससे पूरा इन्होंने लगाकर बहुत टेस्टी सा सैंडविच बनाया। आज मुझे पता चला कि मेरी बेटियां बड़ी हो गई हैं और ये किचन का काम अच्छे से कर सकती हैं।